अस्सलाम वालेकुम। ये आज मेरे एक दोस्त की गाड़ी को मैं चेक करने लगा हूँ और इसमें ये है होंडा सिविक। और इसमें मसला ये आ रहा है कि गाड़ी जो है वो पूरी तरह करंट नहीं ले रही, पिक नहीं पकड़ती। जब इसे रेस देते हैं तो ये पूरी तरह पिक नहीं पकड़ती। तो अब ये जब चेक किया है तो पता चला है कि इसकी जो वायरिंग है ये प्रॉपर नहीं हुई भी। इसमें जो इसके ये कनेक्टर्स हैं ये फॉल्टी हो गए हैं। इनमें देखें आप, ये पहले जोड़ लगे हुए हैं काफ़ी सारे, और इसके अंदर जो है उन्होंने इसको जिस तरह से लगाया हुआ है वो सही तरीका नहीं है। क्योंकि इसके कनेक्टर अगर पूरी तरह करंट नहीं देंगे इनके प्लगों को तो प्लग्स जो हैं वो सही तरह स्पार्क नहीं कर पाएंगे, और जब स्पार्क नहीं होगा तो वो डेफिनेटली गाड़ी की पिक जो है वो डाउन हो जाएगी। तो हम इसे अब करते हैं, पहले हम निकालेंगे इसके ये चारों प्लग्स को खोलेंगे। इसको हमने हल्का सा ढीला कर लिया पहले, उसके बाद हम एक एक करके इन्हें यहाँ से उतार रहे हैं। ये इग्निशन कॉइल्स हैं। ये जो इसकी वायरिंग है सारी, हार्नेस इसे कहते हैं पूरी को, और अगर इसमें करंट प्रॉपर नहीं आ रहा तो वो जब करंट प्रॉपर नहीं मिलेगा गाड़ी को तो वो डेफिनेटली मिसिंग करना शुरू कर देती है। मिसिंग की और वजूहत भी होती हैं, लेकिन इस केस में जो है वो हम देख रहे हैं कि ये सिर्फ अभी ये देखें, ये डायरेक्ट जो है वायर्स अंदर लगा के इसको जॉइंट किया हुआ है, और पीछे से ये इस तरह से घुसाई हुई है वायर, जो कि करंट जो है वो सही तरह से आपस में स्पार्क करती है। अब हम इसको खोलेंगे, इसके जॉइंट्स को। पुराने कनेक्टर को हम उतारने लगे हैं। ये पुराना कनेक्टर है जो कि ख़राब हो गया था, जिसकी वायर्स जो है वो जुगाड़ लगा के किसी मैकेनिक वाले ने इसको डायरेक्ट किया हुआ था। तो हम इसको ख़त्म करेंगे। ये है जी नया कनेक्टर। देखें, इसमें वो वायर्स नहीं है, प्रॉपर लगी हुई हैं। इसमें हमने इस तरह से, ये देखें, ये प्रॉपर वायर्स लगी हुई हैं, और इसको हमने कवर करने के लिए ऑलरेडी इसमें जो प्लास्टिक के पाइप्स हैं छोटे, जो इसको हीट सिंक से ठीक होंगे, इसको हम लगाते हैं अब। यहाँ पे
अच्छा, ये कनेक्शन हमने कर लिए हैं, ठीक है। तीनों तार्स को, तीनों वायर्स को जो है हमने उसी तरतीब से लगाया है जिस तरतीब से हमने उतारा था, और उसको हमने एक को कलर कोडिंग दे दी है इन पाइप्स की वजह से। जब ये जोड़ों के ऊपर आएंगी जो तो ये कलर्स जो हैं वो तीनों हमने डिफरेंट यूज़ किए हैं। बेसिकली सेंटर वाली जो होती है वो ग्राउंड होती है, और ये दोनों एक कंप्यूटर की होती है और एक जो है इसकी 12 वोल्ट की होती है, जो कि आप जब इग्निशन ऑन करते हैं तो 12 वोल्ट का करंट इनमें पास होता है। तो अब हम इनके ऊपर ये ट्यूब्स चढ़ाकर इसको कवर कर देंगे ताकि ये आपस में जॉइंट ना हो सकें और किसी और चीज़ से टच ना हो, ठीक है। इसको हम इस तरह से कवर कर दिया हमने, और देखिए ये प्रॉपर तरीके से हमने इसको कवर कर दिया, और उसके बाद हम इसको हीट देकर इनको जॉइंट कर देंगे। हीट देने से पहले एक दफ़ा हम इसको स्टार्ट करके चेक कर लेते हैं कि प्रॉपर कनेक्शन हो गए हैं या नहीं। एक्चुअली ये जब सेल्फ इग्निशन से स्टार्ट करते हैं, सेल्फ स्टार्ट करते हैं, तो ये बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करती थी गाड़ी। अब देखते हैं कि इसकी वो वाइब्रेशन बंद हुई है। अगर वाइब्रेशन बंद हो गई है इसका मतलब है कि ये मिसिंग भी नहीं करेगी। वो हम टेस्ट ड्राइव में चेक कर लेंगे बाद में, लेकिन पहला इंडिकेशन यही होगा कि ये वाइब्रेशन में चेक नहीं करेगी। अब ये गाड़ी बिल्कुल ठंडी है, हम इसको चेक करते हैं। ठीक है, ये देखिए गाड़ी अब बिल्कुल जो है स्मूथ खड़ी हुई है, इंजन कोई वाइब्रेशन नहीं है इसमें किसी किस्म की। इसका मतलब ये है कि चारों प्लग्स काम कर रहे हैं, और हम इसे अब 1 बाय 1 चारों को बदलेंगे सेम इसी प्रोसेस के जरिए जो हमने यहाँ किया। और इसी तरह हम कलर कोडिंग करते हुए चारों प्लग्स के जो चेंज कर देंगे, ताकि अगर किसी में कोई मसला हो भी फ्यूचर में तो बहुत, क्योंकि ये जो है ये ख़तरनाक चीज़ है। अगर ये आपस में टच हो जाती है तो आपका कंप्यूटर उड़ने का भी खतरा होता है, कंप्यूटर भी जल सकता है। तो हमें इसलिए जो है इसको प्रॉपर इसी तरह ट्रीटमेंट करेंगे और इसको प्रॉपर ज्वाइन करते हैं। थैंक यू सो मच। अगर आपको वीडियो पसंद आई और आपको कोई फ़ायदा हुआ है तो ज़रूर इसको लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को मज़ीद अच्छी वीडियोज़ के लिए। थैंक यू सो मच।